ਇੱਕ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਸ਼੍ਰੀ ਬਿਸ਼ਨ ਗੁਪਤਾ ਜੀ ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਪਾਸੋਂ ਬਖਸ਼ੀ ਆਪਣੇ ਸਵਾਸਾਂ ਦੀ ਪੂੰਜੀ ਨੂੰ ਖਰਚਦੇ ਹੋਏ ਪੰਜਾਂ ਤੱਤਾਂ ਵਿੱਚ ਲੀਨ ਹੋ ਗਏ। ਸ਼੍ਰੀ ਬਿਸ਼ਨ ਗੁਪਤਾ ਜੀ ਸੱਤ ਭੈਣ ਭਰਾ ਸੀ। ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਜਿੱਦੀ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਸੀ। 15 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਘਰ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ। 30 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲੁਧਿਆਣਾ ਵਿੱਚ ਸ਼ੂਗਰ ਬ੍ਰੇਕਰੀ ਦਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਸ਼ੂਗਰ ਬ੍ਰੇਕਰੀ ਦੇ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 20 ਸਾਲ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਚਮਕਾਇਆ। ਇਹ ਸੈਲਫ ਡਿਸੀਜ਼ਨ ਵਾਲੇ ਇਨਸਾਨ ਸੀ। ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਇਨਸਾਨ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵੀ ਹਾਸਲ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਦਮ ਤੇ ਹਾਸਲ ਕੀਤਾ। ਸ਼੍ਰੀ ਬਿਸ਼ਨ ਗੁਪਤਾ ਜੀ ਆਪਣੇ ਪਿੱਛੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਪਤਨੀ ਬਿਮਲਾ ਦੇਵੀ, ਪੁੱਤਰ ਅਮਿਤ, ਨੂੰਹ ਸੁਨੰਦਾ ਗੁਪਤਾ, ਪੁੱਤਰ ਅੰਕੁਸ਼, ਨੂੰਹ ਸ਼ਿਖਾ ਗੁਪਤਾ, ਪੁੱਤਰੀ ਰੀਆ, ਜਵਾਈ ਕਪਿਲ ਦਾਦੂ, ਪੋਤਰੀਆਂ ਮਾਨਵੀ, ਮਾਨਿਆ, ਪੋਤਰੇ ਕਿਸ਼ੋਕ, ਅਦਿਸ਼, ਦੋਤੇ ਦਿਵਿਸ਼, ਲਵਿਸ਼ ਤੇ ਸਮੂਹ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਤਮਿਕ ਸ਼ਾਂਤੀ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖੇ ਗਏ ਪਾਠ ਦੇ ਭੋਗ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ ਦਰਬਾਰ ਮੰਦਿਰ ਕਿਚਲੂ ਨਗਰ ਲੁਧਿਆਣਾ ਵਿਖੇ ਪਾਏ ਗਏ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਆਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਵੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਆਪ ਸਭੀ ਸੁਖ ਸਭਾ ਮੇਂ ਉਪਸਥਿਤ ਹੋਏ। ਬੜੇ ਦੁੱਖ ਕਾ ਸਮੇਂ ਕੇ ਅਨੁਸਾਰ ਹਰ ਕਰਮ ਕਰਨਾ ਪੜਤਾ ਹੈ, ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਹੈ। ਆਪ ਸਭੀ ਸੁਖ ਸਭਾ ਮੇਂ ਉਪਸਥਿਤ ਹੋਏ। ਆਜ ਹਮਾਰੇ ਬੀਚ ਮੇਂ ਸਵਰਗੀਯ ਸ਼੍ਰੀ ਬਿਸ਼ਨ ਕੁਮਾਰ ਗੁਪਤਾ ਜੀ, ਉਨਕੋ ਸਭੀ ਹਮ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦੇਨੇ ਕੇ ਲੀਏ, ਉਸ ਦਿਵੰਗਤ ਆਤਮਾ ਕੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਕੇ ਹੇਤੂ ਹਮ ਸਭੀ ਏਕਤ੍ਰਿਤ ਹੋਏ। ਆਦਰਣੀਯ ਸਵਰਗੀਯ ਸ਼੍ਰੀ ਬਿਸ਼ਨ ਕੁਮਾਰ ਗੁਪਤਾ ਜੀ, ਬੜੇ ਹੀ ਧਰਮਾਤਮਾ, ਉਨਕੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ, ਆਦਰਣੀਯ ਸਵਰਗੀਯ ਸ਼੍ਰੀ ਬਾਲ ਮੁਕੁੰਦ ਜੀ ਗਰਗ ਜੀ, ਮਾਤਾ ਸ਼੍ਰੀ ਗੀਤਾ ਦੇਵੀ, ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਕੇ ਅਨੁਸਾਰ ਹੀ ਜੈਸਾ ਨਾਮ ਐਸਾ ਹੀ ਉਨਕਾ ਸਮਸਤ ਪਰਿਵਾਰ। ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਕੇ ਐਸੇ ਸ਼ੁਭ ਸੰਸਕਾਰ, ਯਥਾ ਨਾਮ ਤਥਾ ਕਰਮ, ਜੈਸਾ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਕਾ ਨਾਮ ਹੈ ਉਸੀ ਪ੍ਰਕਾਰ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਨੇ ਅੱਛੇ ਪੁੱਤਰੋ ਕਾ, ਧਾਰਮਿਕ ਪੁੱਤਰੋ ਕਾ ਪ੍ਰਾਦੁਰਭਾਵ ਕੀਆ ਭਜਨ ਕੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸੇ, ਔਰ ਉਨ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾਓਂ ਨੇ ਬੜੇ ਹੀ ਪਰਿਸ਼ਰਮ ਕੇ ਸਾਥ ਸਾਤ ਪੁੱਤਰੋ ਕੋ ਜਨਮ ਦੀਆ। ਸਾਤ ਪੁੱਤਰੋ ਕਾ ਬੜਾ ਪ੍ਰੇਮ ਭਾਵ, ਬੜਾ ਨੇਕ ਸੁਭਾਵ, ਧਾਰਮਿਕ ਪ੍ਰਵਿਰਤੀ ਔਰ ਸਭੀ ਕੇ ਉੱਪਰ ਦਇਆ ਭਾਵ ਰੱਖਣੇ ਵਾਲੇ। ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਮੇਂ ਫਲਾ ਫੂਲਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ। ਆਗੇ ਸਾਤੋ ਭਾਈਓ ਕਾ, ਦੋਨੋ ਬਹਿਨੋ ਕਾ ਪ੍ਰੇਮ, ਔਰ ਸਵਰਗੀਯ ਸ਼੍ਰੀ ਬਿਸ਼ਨ ਕੁਮਾਰ ਗੁਪਤਾ ਜੀ ਕੇ ਪਰਿਵਾਰ ਮੇਂ ਉਨਕੀ ਧਰਮ ਪਤਨੀ ਸ਼੍ਰੀਮਤੀ ਬਿਮਲਾ ਦੇਵੀ ਔਰ ਪੁੱਤਰ, ਬੜੇ ਪੁੱਤਰ ਅਮਿਤ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਗੁਪਤਾ, ਉਨਸੇ ਛੋਟੇ ਪੁੱਤਰ ਅੰਕੁਸ਼ ਗੁਪਤਾ ਔਰ ਬਹਿਣ, ਸਭ ਪਰਿਵਾਰ ਬੜਾ ਹੀ ਨਮਰ ਔਰ ਭਗਤੀ ਭਾਵ। ਆਜ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਮੇਂ ਜੋ ਸ਼ੋਕ ਹੁਆ ਹੈ, ਉਸ ਸ਼ੋਕਾਕੁਲ ਪਰਿਵਾਰ ਕੋ ਸਾਂਤਵਨਾ ਦੇਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਔਰ ਦਿਵੰਗਤ ਆਤਮਾ ਕੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਹੇਤੂ ਆਪ ਸਭੀ ਇਸ ਸ਼ੋਕ ਸਭਾ ਮੇਂ ਉਪਸਥਿਤ ਹੋਏ। ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਕੋ ਹਿੰਮਤ ਵਧਾਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਆਪ ਸਭੀ ਇਸ ਸ਼ੋਕ ਸਭਾ ਮੇਂ ਉਪਸਥਿਤ ਹੋਏ ਹੈ। ਉਸ ਦਿਵੰਗਤ ਆਤਮਾ ਕੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਹੇਤੂ ਹਮ ਸਭੀ ਏਕਤ੍ਰਿਤ ਹੋਏ। ਲਕਸ਼ਮੀ ਨਾਰਾਇਣ ਭਗਵਾਨ ਕੇ ਚਰਨੋਂ ਮੇਂ ਯਹੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਹਮ ਉਪਸਥਿਤ ਹੋਏ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਦਿਵੰਗਤ ਆਤਮਾ ਕੋ ਭਗਵਾਨ ਨਾਰਾਇਣ ਆਪਣੇ ਚਰਨੋਂ ਮੇਂ ਜਗੇ ਦੇ। ਸ਼੍ਰੀ ਵਿਸ਼ਨ ਕੁਮਾਰ ਗੁਪਤਾ ਜੀ ਆਜ ਹਮਾਰੇ ਬੀਚ ਮੇਂ ਸਤ ਸਰੀਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਨਿਰਾਕਾਰ ਕੇ ਰੂਪ ਮੇਂ, ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ ਕੇ ਰੂਪ ਮੇਂ
आज हम उनको देख रहे हैं। पहले आकार सहित सशरीर मेरा उनका परिचय लगभग 16 साल से, उनका बड़ा ही स्वभाव अच्छा नेक इंसान थे। उन्होंने बड़े परिश्रम से पहले नौकरी की और कहते थे कि मैंने इस प्रकार परिश्रम किया है। सातों भाई बड़ी मेहनत के साथ करने वाले, धार्मिक विचारों वाले और सभी व्यापारी वर्ग से साथ मिलकर काम करने वाले नेक इंसान थे। उनके विषय में हम कितना भी कहें वो कम है। और उनका परिवार सम्मति, शांति, सुमति और श्रद्धा से हर परिवार और पड़ोसी व्यापारी सभी के साथ उनका बड़ा स्नेह था। संयोगवश मृत्यु एक अटल सत्य है, जन्म हुआ है मृत्यु भी अवश्य है। आत्मा का सच्चा मित्र है, आत्मा ही आत्मा के लिए विनय करता है भगवान के चरणों में। आए हुए हम यही प्रार्थना करें, पहले कीर्तन करेंगे। श्री राम जय जय राम, श्री राम जय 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 राम, श्री राम जय जय राम, श्री राम जय राम, श्री राम जय जय राम, श्री राम जय जय राम, श्री राम जय जय राम, श्री राम। जप ले रे मन प्रभु का नाम, जप ले रे मन, जप ले रे मन प्रभु का नाम, जप ले रे मन प्रभु का नाम, बन जाएंगे सब बिगड़े काम, बन जाएंगे सब बिगड़े काम, श्री राम जय जय राम, श्री राम जय, श्री राम जय जय राम, श्री राम श्री राम जय जय राम, श्री राम जय जय राम, श्री राम जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम। जिस प्रकार प्राणी संसार में आता है, संत ग्रंथों के माध्यम से, वेद मंत्रों के माध्यम से, ब्राह्मणों के माध्यम से उपदेश देते हैं, उपदेश श्रवण करके आत्मा को ज्ञान की प्राप्ति होती है। संत कहते हैं कि देखिए, जैसा नाम ऐसा काम, स्वर्गीय श्री विशन कुमार गुप्ता जी, एक याद आ गया भजन कि किस प्रकार उन्होंने नेकी का कर्म किया, नौकरी भी की, अनुशासन में रहे और बड़ी मेहनत करके परिवार के साथ सम्मिलित और व्यापार में सावन बाजार में एक अच्छा व्यवहार निभाया,
हम यही कहेंगे कि उन्हें चेतनता थी वेद मंत्रों की, अपने माता पिता के संस्कारों की, सभी भाइयों में प्रेम। संत कहते हैं कि अपने दुख में रोने वाले मुस्कराना सीख ले, अपने दुख में रोने वाले मुस्कराना सीख ले। आकर के रोने लगता है, जब बालक का जन्म हुआ बालक आते ही रोने लगता है, माता के गर्भ से बाहर आते ही सांस लेना भूल जाता है और रोने लगता है। वह आनंद की छवि भगवान कमल नयन कहाँ है, चारों तरफ देखता है लेकिन शिशु अवस्था होने के कारण बोल नहीं पाता, कुछ कह नहीं पाता। इस प्रकार जन्म से जैसे माता पिता के संस्कार होते हैं ऐसा ही जीव कोख में पालन करता है और अच्छी संगति प्राप्त करके बिना नम्रता श्रद्धा शांति को धारण करने वाला, वेद मंत्रों को जानने वाला, वेद पाठ सुनने वाला, ब्राह्मण गौ माता पिता गुरुजनों की सेवा करने वाला प्राणी हो जाता है। उसके उपरांत आश्री शक्ति के कारण इस विवाह कर्म में बंधा हुआ अपने जीवन को निर्वाह करता है। पुण्य आत्मा प्राणी पुण्य कर्म करने से होता है, जो अपने माता पिता की सेवा करता है। धर्मात्मा प्राणी पूर्व द्वार से भगवान धर्मराज के गुरु हो जाता है। पूर्व द्वार, उत्तर का द्वार, पश्चिम का द्वार धर्मात्मा प्राणियों के लिए धर्मराज के पुर में जाकर के इस आत्मा का बड़ा सम्मान होता है और पुण्य कर्म करने से ही यह पुण्य फिर अच्छे कुल में जन्म लेता है। इस प्रकार पुण्य आत्मा और पाप आत्मा के विषय में भगवान, मांस खाने वाला गिद्ध लेकिन उसकी आत्मा में कोई दोष नहीं होता, ये तो जीव के स्वाद के लिए जीव अपनी जीव का स्वाद देख करके अक्ष भक्ष खाता है लेकिन आत्मा पवित्र है। गिद्ध या जटायु की आत्मा में हरि का वास था। एक दिन वैसा ऐसा समय आया कि स्वयं भगवान श्री राम जी अपनी गोद में लेकर उसकी आत्मा का प्राणांत हो रहा है। गिद्धराज जटायु ने ऐसा शुभ कर्म किया कि स्वयं भगवान राम जी के हाथों में उसकी प्राणांत उसकी आत्मा का अंत हुआ और उसकी आत्मा भगवान में मिल गई। अजामिल महापाप कर्म करने वाला था, अजामिल शुभ कर्म नहीं किए थे, ब्राह्मण था लेकिन ब्राह्मण होकर भी विवाहित पुत्र संतान होते हुए भी उसकी वासनाओं की पूर्ति नहीं हुई थी, अजामिल पापी था। संत गांव में आकर के संतों ने सोचा कि रात्रि गुजार करनी है, रात्रि व्यतीत करनी है तो हम इसी गांव में रुक जाते हैं। गांवों में हंसी मजाक करने वाले भी लोग होते हैं तो उन्होंने संतों को कहा कि जाइए, ये ब्राह्मण का घर है, इनका नाम अजामिल है, आप इनके यहां रुक जाइए। तो संतों को इस बात से कोई मतलब नहीं था। अजामिल के घर पर संत पहुंच गए, संत हरि कीर्तन कर रहे थे, अजामिल आया। अजामिल ने कहा, महाराज मेरे पास यहाँ रुकने की जगह इतनी नहीं है, मैं अपने गृहस्थ का जीवन निर्वाह करता हूँ, जगह कम है। पाप कर्म के कारण उसके मन में दया नहीं थी संतों के प्रति, लेकिन संतों ने कहा कोई बात नहीं अजामिल, हम तो यहाँ पर तुम्हारे मकान के सामने जो थड़ी है इस पर बैठ करके ही हम रात्रि कीर्तन कर लेंगे, हमको किसी चीज की इच्छा नहीं है, भैया हम यही कीर्तन करेंगे। अजामिल ने सोचा कि बड़े संत समर्थ हैं, संत भगवान का स्वरूप होते हैं, मैंने जीवन विषय वासनाओं में गंवा दिया लेकिन फिर भी मेरे से कोई सत्कार नहीं हुआ, संत आ ही गए हैं तो इनको रात्रि विश्राम करना है, हरि कीर्तन करना है। उसके मन में दया आ गई,
रात भर कीर्तन हुआ। अजामिल तो विषय वासनाओं का मारा हुआ था। अजामिल अपने कमरे को बंद करके सो गया। संत बाहर कीर्तन करते रहे। प्रातः काल हुआ, संतों ने कहा अजामिल हम जा रहे हैं। संतों को प्रणाम किया, थोड़ा दिखावा करते हैं, प्रणाम किया। अजामिल को संतों ने कहा अजामिल हम जा रहे हैं, लेकिन एक काम करना, तुम्हारी धर्मपत्नी गर्भवती है, पुत्र का ही जन्म होगा और इस पुत्र का नाम तुम नारायण रखना। संत जाते जाते उस अजामिल को कह गए। समय आने पर अजामिल के घर में पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। पुत्र रत्न की प्राप्ति होती ही अजामिल को वही बात संतों की याद आ गई कि संत जाते जाते इस प्रकार कह गए थे, तो संतों की वाणी सत्य होती है, मैं नारायण ही नाम रखूंगा। नारायण नाम रख दिया। एक दिन ऐसा आया कि यम के दूत लेने के लिए अजामिल को आ गए। जब यम के दूतों को देखा तो अजामिल घबरा गया। देखकर के उनके रूप को घबराता हुआ अपने पुत्र का नाम लेने लगा, क्यों सबसे छोटा पुत्र नारायण था, संतों का प्रसाद था, संतों के कहने से ही नाम नारायण रखा था। उसने घबराते हुए नारायण बचाओ नारायण बचाओ इस प्रकार उसकी वाणी पर अंत मति सुगति, अंत में भगवान नारायण का नाम आया। तो यमराज के दूत आए हुए सामने अजामिल को ले जाने के लिए तैयार थे, लेकिन उसी समय जैसे नारायण की आवाज लगाई भगवान के पार्षद आए और उस नारायण कि ऐसी नम्र भाव उनके दूत आए और उस अजामिल को महापाप कर्म करने वाला भी वैकुंठ को चला गया। गणिका जो तोता को पढ़ाने वाली तोता को रखने वाली थी, वह भी तोता की बात को सुनकर राम राम रटने वाला तोता जीवन बेकार चला गया गणिका का। लेकिन अंत में उस तोता के नाम को देखकर उसकी रटना को देखकर राम नाम लेती रही, अंत में वह पवित्र हो गई। इस प्रकार कहते हैं की अजामिल और गणिका ने ऐसी करी कमाई, नीच कर्म को करने वाला तर गया सदन कसाई। ओ नीच कर्म को करने वाला तर गया सदन कसाई। पत्थर में प्रभु प्रगटे हैं, पत्थर से प्रभु प्रगटे हैं, प्रगटा के देख ले आ जाते हैं राम कोई बुला के देख ले, आ जाते हैं राम कोई बुला के देख ले। राम नाम अति मीठा है कोई गा के देख ले, आ जाते हैं राम कोई बुला के देख ले, आ जाते हैं राम कोई बुला के देख ले। इस प्रकार मनुष्य का जीवन प्राप्त करके हम भगवान की आराधना करें, भगवान राम जी के नाम का जप करें, आए हुए सभी महानुभावों उस दिवंगत आत्मा की शांति के लिए भगवान के चरणों में यही प्रार्थना करेंगे कि आदरणीय स्वर्गीय श्री विष्णु कुमार गुप्ता जी की आत्मा को भगवान अपने चरणों में जगह दें और सभी परिवार को भगवान इस दुख को सहनशीलता दें, सहन करने की शक्ति दें। शांति पृथ्वी शांति आप शांति औषधय शांति वनस्पतय शांति विश्वे देवा शांति ब्रह्म शांति सर्वगुण शांति शांतिरेव शांति सामा शांति सुशांतर भवतु। ओम शांति शांति शांति।
सियावर राम
लक्ष्मी नारायण भगवान की जय, गरुड़ भगवान की जय। शोक सभा में उपस्थित आप सभी, शोक सभा में उपस्थित हुए, बड़े दुख का समय, समय के अनुसार हर कर्म करना पड़ता है, कर्म भूमि है। आप सभी शोक सभा में उपस्थित हुए। आज हमारे बीच में स्वर्गीय श्री विशन कुमार गुप्ता जी, उनको सभी हम श्रद्धांजलि देने के लिए, उस दिवंगत आत्मा की शांति के हेतु हम सभी एकत्रित हुए। आदरणीय स्वर्गीय श्री विशन कुमार गुप्ता जी बड़े ही धर्मात्मा, उनके माता पिता आदरणीय स्वर्गीय श्री बाल मुकुंद जी गर्ग जी, माता श्री गीता देवी, माता पिता के अनुसार ही जैसा नाम ऐसा ही उनका समस्त परिवार, माता पिता के ऐसे शुभ संस्कार, यथा नाम तथा कर्म, जैसा माता पिता का नाम है उसी प्रकार माता पिता ने अच्छे पुत्रों का, धार्मिक पुत्रों का प्रादुर्भाव किया भजन के प्रताप से, और उन माता पिताओं ने बड़े ही परिश्रम के साथ सात पुत्रों को जन्म दिया। सात पुत्रों का बड़ा प्रेम भाव, बड़ा नेक स्वभाव, धार्मिक प्रवृत्ति और सभी के ऊपर दया भाव रखने वाले इस परिवार में फला फूला परिवार है। आगे सातों भाइयों का, दोनों बहनों का प्रेम, और स्वर्गीय श्री विशन कुमार गुप्ता जी के परिवार में उनकी धर्मपत्नी श्रीमती विमला देवी और पुत्र, बड़े पुत्र अमित कुमार जी गुप्ता, उनसे छोटे पुत्र अंकुश गुप्ता और बहन, सब परिवार बड़ा ही नम्र और भक्ति भाव। आज इस परिवार में जो शोक हुआ है, उस शोकाकुल परिवार को सांत्वना देने के लिए और दिवंगत आत्मा की शांति हेतु आप सभी इस शोक सभा में उपस्थित हुए। इस परिवार को हिम्मत बढ़ाने के लिए आप सभी इस शोक सभा में उपस्थित हुए हैं। उस दिवंगत आत्मा की शांति हेतु हम सभी एकत्रित हुए। लक्ष्मी नारायण भगवान के चरणों में यही प्रार्थना करने के लिए हम उपस्थित हुए हैं कि उस दिवंगत आत्मा को भगवान नारायण अपने चरणों में जगह दें। श्री विशन कुमार गुप्ता जी आज हमारे बीच में सशरीर नहीं है, निराकार के रूप में, एक तस्वीर के रूप में आज हम उनको देख रहे हैं। पहले आकार सहित सशरीर मेरा उनका परिचय लगभग 16 साल से, उनका बड़ा ही स्वभाव अच्छा, नेक इंसान थे। उन्होंने बड़े परिश्रम से पहले नौकरी की और कहते थे कि मैंने इस प्रकार परिश्रम किया है। सातों भाई बड़ी मेहनत के साथ करने वाले, धार्मिक विचारों वाले, और सभी व्यापारी वर्ग से साथ मिलकर काम करने वाले नेक इंसान थे। उनके विषय में हम कितना भी कहें वो कम है, और उनका परिवार सम्मति, शांति, सुमति और श्रद्धा से हर परिवार
और पड़ोसी व्यापारी सभी के साथ उनका बड़ा स्नेह था। संयोगवश मृत्यु एक अटल सत्य है, जन्म हुआ है मृत्यु भी अवश्य है। गीता जी में भगवान कृष्ण कहते हैं कि हे अर्जुन, अजर अमर है, आत्मा को किसी प्रकार का कोई कष्ट नहीं होता, शरीर को कष्ट होता है। आत्मा इस प्रकार है, भगवान कहते हैं वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि ग्रहणानि नरो पराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णा संयाति संयाति नवानि। जिस प्रकार मनुष्य, भगवान कहते हैं अर्जुन, जिस प्रकार शरीर को त्याग कर नए शरीर में प्रवेश कर, आत्मा को किसी प्रकार का कोई कष्ट नहीं है। आत्मा अजर अमर है और उस परमात्मा का अंश है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने भी उत्तर कांड का ही अंश ये जीव है और अविनाशी है, ये आत्मा का कोई नाश नहीं होता, अमर है, चेतन है, सुख राशि है, परमात्मा का ही अंश आत्मा है। शरीर कर्मानुसार कि आत्मा ही आत्मा का सच्चा मित्र है, आत्मा ही आत्मा के लिए विनय करता है भगवान के चरणों में आए हुए। हम यही प्रार्थना करें, पहले कीर्तन करेंगे। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय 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 राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम। जप ले रे मन प्रभु का नाम, जप ले रे मन, जप ले रे मन प्रभु का नाम, जप ले रे मन प्रभु का नाम, बन जाएंगे सब बिगड़े काम, बन जाएंगे सब बिगड़े काम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम, श्री राम जय राम जय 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 जय राम। जिस प्रकार प्राणी संसार में आता है, संत ग्रंथों के माध्यम से, वेद मंत्रों के माध्यम से, ब्राह्मणों के माध्यम से उपदेश देते हैं, उपदेश श्रवण करके आत्मा को ज्ञान की प्राप्ति होती है। संत कहते हैं कि देखिए, जैसा नाम ऐसा काम, स्वर्गीय श्री विशन कुमार गुप्ता जी, एक याद आ गया भजन कि किस प्रकार उन्होंने नेकी का कर्म किया
नौकरी भी की, अनुशासन में रहे और बड़ी मेहनत करके परिवार के साथ सम्मिलित और व्यापार में सावन बाजार में एक अच्छा व्यवहार निभाया। हम यही कहेंगे कि उन्हें चेतनता थी वेद मंत्रों की, अपने माता पिता के संस्कारों की, सभी भाइयों में प्रेम। संत कहते हैं कि अपने दुख में रोने वाले मुस्कराना सीख ले, अपने दुख में रोने वाले मुस्कराना सीख ले, वाले मुस्कराना सीख ले। कर गरीबों का भला और पर नसीबों पर मैं, कर गरीबों का भला और पर नसीबों पर मैं, सेवा में भगवान है तरस पाना सीख ले, सेवा में भगवान मेरे तरस पाना सीख ले, दूसरों के दुख में आंसू बहाना सीख ले, अपने दुख में रोने वाले राहो भलाई मुख में तेरे नाम हो, बस इसी जीवन में तुझी मन बनाना सीख ले, बस इसी जीवन में तुझी मन बनाना सीख ले, दूसरों के दुख में आंसू बहाना सीख ले, अपने दुख में रोने वाले मुस्कराना सीख ले, अपने दुख में के काम आना सीख ले, दूसरों के दुख में आंसू बहाना सीख ले, अपने दुख में रोने वाले मुस्कराना सीख ले, अपने दुख में रोने वाले मुस्कराना सीख ले। इस प्रकार वेद मंत्र, गीता जी, गरुड़ पुराण हमें यह ज्ञान प्रदान करते हैं कि घर पेड़ पौधे सभी आते हैं, देवता भी 84 लाख योनि में आते हैं, कीट पतंग पशु पक्षी हिरण हाथी सब 84 लाख योनियों के बीच में ही मनुष्य योनि भी है, देवता भी, लेकिन मनुष्य योनि के प्राप्त करने की याचना सब करते हैं। बड़े भाग्य मनुष्य तन पावा सुर दुर्लभ सब ग्रंथ लगा, इस मनुष्य देह को प्राप्त करने के लिए देवता भी याचना करते हैं, देवता भी सिद्ध मुनि भी गंधर्व इत्यादि कि हमको मनुष्य देह प्राप्त हो। गौ मूत्र गौ गोबर से भगवान की प्रतिष्ठा करते समय देव प्रतिमाओं का भी स्नान कराया जाता है, गौ बहुत पवित्र है लेकिन मनुष्यों ने सर्वश्रेष्ठ है, मनुष्य जीवन बड़े भाग्य से प्राप्त होता है, मनुष्य जीवन प्राप्त करके परोपकार करना सर्वश्रेष्ठ है। प्रेम कल के बीच में, गरुड़ पुराण के बीच में लक्ष्मी नारायण भगवान से गरुड़ जी ने प्रार्थना की, विनय किया कि हे भगवान, मनुष्य के उद्धार के लिए, परलोक गमन के लिए
मनुष्य को क्या करना चाहिए और पुण्य आत्मा कौन है, पाप आत्मा कौन है। गर्भ प्राण के बीच में प्रथम द्वितीय अध्याय में तीसरे अध्याय में भगवान ने सत्कार नहीं करता, बड़ों का सम्मान नहीं करता और दुष्कर्मों में लगा रहता है। जिसका चित्त, जिसकी वृत्तियां, जिसकी आत्मा हर समय विषय वासनाओं में लगी हुई हो, जिसने अनन्य पाप किए हो, वह पापी होता है। और वह पाप कर्म करने के द्वारा पापों का फल भोगने के लिए जब अपने घर से गमन करता है, प्रेत रूप में यम के दूत उसे पकड़ कर ले जाते, एक मुहूर्त में उसको ऊपर का हाल दिखा करके यम यातनाओं का भय दिखाते हुए उसे लाते हैं। घर आता है जीव, अंगुष्ट मात्र जीव आत्मा अपने द्वार पर खड़ा हुआ देखता रहता है और उस शरीर में प्रवेश करने की कोशिश करता है। उस शरीर को देखकर मोह हो जाता है कि मेरा ये शरीर है, लेकिन बंधा हुआ प्रवेश नहीं कर सकता। पाप कर्म करने के कारण वह दक्षिण दिशा के द्वार से यमपुरी को गमन करता है, 21 महानरकों का भोग भोगता है, वैतरणी के दुख को भोगता है, अनेक प्रकार के दुखों को भोगता हुआ। जब तक पाप नष्ट नहीं होते तब तक उसे कोई मनुष्य की योनि नहीं प्राप्त होती। पाप कर्म के कारण भगवान लक्ष्मी नारायण कहते हैं, गरुड़ वह पाप कर्म करने के कारण पहले स्थावर संज्ञा में उत्पन्न होता है, जिसे घास कहते हैं, तृण कहते हैं, बल्ली वृक्ष वृक्ष की योनि में, लता गुल्मों की योनि में जन्म लेता है। पाप कर्म कारण फिर भी जब तक पाप नष्ट होते नहीं है तब तक मनुष्य का जन्म मिल भी जाए तो भी जन्म से अंधा, जन्म से कोढ़ी, इस प्रकार की योनि उसे मिलती है। मनुष्य देह प्राप्त करके भगवान कहते हैं, गरुड़ मनुष्य देह प्राप्त करके प्राणी के मन में किसी प्रकार का अहमान न हो। जो सुलभ वस्तुएं हैं, जल का दान करना सर्वश्रेष्ठ कहा भगवान ने। कहा हे गरुड़ जो प्राणी जल जो हर समय उपस्थित होता है, जो सुलभ है, कोई खर्च नहीं है, अतिथि सत्कार करना, जल का दान कर, जीव माँ के गर्भ में उत्पन्न होता है और सातवें महीने के उपरांत भगवान के दर्शन करता है और प्रार्थना करता है, हे लक्ष्मी नारायण भगवान कमल नयन, मैं इस गर्भ से बाहर नहीं निकलना चाहता, क्योंकि बाहर जाकर के मैंने मनुष्य देह प्राप्त की लेकिन पुत्र स्त्री के लोभ में, काम वासनाओं में, बहुत सा धन एकत्रित करने में मैंने समय अपना व्यतीत किया, पाप कर्म करके मैंने अनेक प्रकार के धन की इच्छा की, पुत्र के लिए मैं ये करूं, स्त्री के लिए ये करूं, ऐसी कामनाओं में बंध गया और उस पाप को, उस दुख को मैं खुद ही सह रहा हूं। माता की वायु के दबाव से जब माता के गर्भ से जीव यह बाहर आता है तो सांस लेना भूल जाता है, विपरीत अवस्था में कीड़े की भांति, उस विष्टे के कीड़े की भांति जरा में लिपटा हुआ जीव उस भगवान की छवि को अदृश्य हो जाने पर आकर के रोने लगता है। जब बालक का जन्म हुआ, बालक आते ही रोने लगता है, माता के गर्भ से बाहर आते ही सांस लेना भूल जाता है और रोने लगता है। वह आनंद की छवि भगवान कमल नयन कहाँ है, चारों तरफ देखता है लेकिन शिशु अवस्था होने के कारण बोल नहीं पाता, कुछ कह नहीं पाता। इस प्रकार जन्म से जैसे माता पिता के संस्कार होते हैं ऐसा ही जीव कोख में पालन करता है और अच्छी संगति प्राप्त करके बिने नम्रता श्रद्धा शांति को धारण करने वाला, वेद मंत्रों को जानने वाला, वेद पाठ सुनने वाला, ब्राह्मण गौ माता पिता गुरुजनों की सेवा करने वाला प्राणी हो जाता है। उसके उपरांत आश्री शक्ति के कारण इस विवाह कर्म में बंधा हुआ
अपने जीवन को निर्वाह करता है। पुण्य आत्मा प्राणी पुण्य कर्म करने से होता है, जो अपने माता पिता की सेवा करता है। धर्मात्मा प्राणी पूर्व द्वार से भगवान धर्मराज के पूर्व हो जाता है। पूर्व द्वार, उत्तर का द्वार, पश्चिम का द्वार धर्मात्मा प्राणियों के लिए धर्मराज के पूर्व में जाकर के इस आत्मा का बड़ा सम्मान होता है। और पुण्य कर्म करने से ही यह पुण्य फिर अच्छे कुल में जन्म लेता है। इस प्रकार पुण्य आत्मा और पाप आत्मा के विषय में भगवान ने इस प्रेत कल्प में, गरुड़ प्राण में भगवान ने गरुड़ जी को बतलाया। भगवान कहते हैं, हे गरुड़, इस प्राणी की जवानी एक पुष्प के समान है, आयु बिजली के समान है। बहुत अहंकार करना, बहुत क्रोध करना, अवमान करना, भगवान कहते हैं कि जिस प्रकार एक एक विषन की वासना भोगने के लिए एक पतंगा अग्नि को देखकर, बिजली को देखकर उसके रूप पर मोहित हो जाता है और मोहित होकर के अपना प्राणांत कर लेता है। अग्नि को देखकर, पतंगा रूप को देखकर प्रसन्न होकर उसमें मदमस्त हो जाता है। शब्द के आवाज को सुनकर हिरण, शब्द को सुनकर बहेलिया जब वीणा बजाता है, शब्द अच्छा आता है तो हिरण शब्द सुनकर के अचेत हो जाता है और पकड़ा जाता है। हाथी स्पर्श सुख के कारण एक मिट्टी की हथनी को देख करके वशीभूत हो जाता है, काम वासनाओं में विभोर हो जाता है और वह पकड़ा जाता है। सुगंधी के लोभ में भौरा, कमल के फूल के ऊपर बैठा हुआ भौरा सुगंधी लेता लेता मुग्ध हो जाता है, प्रसन्न हो जाता है। उसको पता ही नहीं लगता कि रात्रि हो चुकी है। सुगंधी के लोभ में भौरा मारा जाता है और जीव के स्वाद के चक्कर में मछली पकड़ी जाती है। उसी प्रकार भगवान कहते हैं कि पांच प्रकार के विषय वासनाओं को भोगने वाला प्राणी क्यों नहीं मारा जाएगा। इसलिए भगवान ने कहा कि आयु का, सांसों का, शरीर का कोई भरोसा नहीं। प्राणी को प्रत्येक क्षण में अपनी आयु क्षीण समझनी चाहिए। 21,600 श्वास 24 घंटे में प्राणी सांस लेता है। 21,600 श्वास लेने पर जो प्राणी अधिक मोह बंधन में बंधा हुआ है, जिसको माया मोह ने अधिक बांधा हुआ है, वह नहीं जान पाता कि मेरी आयु किस प्रकार व्यतीत हो रही है। जिस प्रकार एक मिट्टी के घड़े को जल में रखने, जल की तरंगों के द्वारा धीरे धीरे वह मिट्टी का कच्चा घड़ा पानी में विलीन हो जाता है, उसी प्रकार इसकी आयु है। इस प्रकार अवमान को त्याग कर भगवान का ध्यान करना। और भगवान ने कहा कि वैकुंठ की प्राप्ति के लिए वृद्धावस्था आ जाने पर अपने घर में रहता हुआ प्राणी स्वयं अपने आप में संन्यास ले, अपनी पूर्ण जिम्मेदारी पुत्रों को देकर के स्वयं कहे कि मैंने संन्यास ले लिया है। बंधन से मुक्त होने का उपाय भगवान ने गरुड़ पुराण में बताया कि बंधन में कौन बंधता है, यह मेरा है, यह पुत्र मेरा है। वृद्धावस्था आने पर भी कई प्राणी इसी बात से बंधन में बंध जाते हैं। भगवान ने कहा कि अगर वृद्धावस्था आने पर प्राणी पूर्ण विश्वास के साथ, पूर्ण श्रद्धा के साथ भगवान का चिंतन करे और भगवान के समक्ष, सालग्राम भगवान के सामने तुलसी के आंगन में बैठकर प्रतिदिन पद्म आसन लगा करके ओंकार का उच्चारण करता हुआ अपने मन में, अपनी वाणी से, अपनी अंतरात्मा से भगवान नारायण के सामने कहे, हे भगवान, ये मेरा नहीं है, हे लक्ष्मी के पति, ये सब कुछ आपका है। इस प्रकार
अंत में भी वृद्धावस्था में भी आधी व्याधि बीमारियों में भी बला हुआ प्राणी बंधन से मुक्त इसी बात में देवाय का जप करते हुए प्राणी मुक्त हो जाते हैं। घर में बैठकर ही भगवान का भजन करता हूं। संतों ने कहा इस प्रकार भगवान का भजन करना चाहिए। राम जी पर पूर्ण विश्वास मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी ने हमारी तरह जीवन जिया है, उसी प्रकार हम राम नाम को गाएं, विश्वास करें श्रद्धा के साथ। राम नाम अति मीठा है कोई गा के देख ले, राम नाम अति मीठा है कोई गा के देख ले, आ जाते हैं राम कोई बोला कोई बुला के देख ले, आ जाते हैं राम कोई बुला के देख ले। जिस मन में अभिमान भरा हो राम कहाँ से आए, ऐसी नम्रता धारण करनी चाहिए जिस प्रकार भगवान ने हमको सिखाया। जिस मन में अभिमान भरा हो राम कहाँ से आए, जिस मन में अभिमान भरा हो राम कहाँ से आए, और घर में हो अंधेरा तो मेहमान कहाँ से आए, घर में हो अंधेरा तो मेहमान कहाँ से आए। राम नाम एक ज्योति है, राम नाम एक ज्योति है जगा के देख ले, आजा। नारायण ने कहा कि प्राणी अपने आप ही जितना मोह करता है, जितना लोभ करता है, जितना संसारी लोगों से प्राण प्रेम करता है, जितने संबंध अधिक प्राणी जोड़ता है, उतनी ही शोक रूपी कीले इसके हृदय में चुभती है। अपने आप ही प्राणी अपना बुरा मार्ग बनाता है। अरे आत्मा तो परमात्मा का अंश है, अगर आत्मा से उस परमात्मा को बुलाए, जीवन में चाहे जैसा भी कर्म क्यों ना किया हो लेकिन अंतमति सुगति, अंतमति अगर बन जाए और भगवान के चरणों में मन लग जाए तो प्राणी सीधा वैकुंठ हो जाता है। भगवान कहते हैं मन भगवान का मंदिर है इसमें मैल न आने देना, मन भगवान का मंदिर है इसमें मैल न आने देना, हीरा जन्म अनमोल है इसे गवाना देना। लख 84 योनि में प्राणी भटकता फिरता है, दोबारा मनुष्य का शरीर मिले न मिले ये कोई निश्चय नहीं है, लेकिन अपने परोपकार को भूल जाने पर ऐसा होता है। अगर आत्मा में सच्चा प्रेम है भगवान के प्रति और माता पिता की सेवा ही की है, तब भी प्राणी विमान में बैठकर वैकुंठ को चला जाता है। ये शास्त्र कहते हैं सर्वदा सत्य है। मन भगवान का मंदिर है इसमें मैल न आने देना, मन भगवान का मंदिर है इसमें मैल न आने देना, जन्म हीरा अनमोल है इसे गवाना देना, हीरा जन्म अनमोल है इसे गवाना देना, निर्मल मन से दर्शन होंगे, निर्मल मन से दर्शन होंगे पाके देख ले, आ जा
देखते आ जाते हैं राम कोई बुला के देख ले राम नाम अति मीठा है कोई गाके देख ले आ जाते राम कोई बुला के देख ले आ जाते हैं राम कोई बुला के देख अजामिल और गण काने ऐसी करी कमाई संत कहते हैं और हमारे ग्रंथ भी हमें बार बार याद कराते हैं कीध अजामिल और गण काने ऐसी करी कमाई गिदरा जटायु हम सभी सुनते हैं श्री रामचंद्र मानस में गिदरा जटायु ऐसे महान हुए भगवान को किसी योनि से किसी जाति से किसी वर्ण से कोई तात्पर्य नहीं है जटायु गिद्ध था लेकिन पूर्व जन्म के संस्कार के कारण उसके हृदय में हरि का वास था मांस खाने वाला गिद्ध लेकिन उसकी आत्मा में कोई दोष नहीं होता ये तो जीव के स्वाद के लिए जीव अपनी जीव का स्वाद देख करके अक्ष भक्ष खाता है लेकिन आत्मा पवित्र है गिद्धराज जटायु की आत्मा में हरि का वास था एक दिन वैसा ऐसा समय आया कि स्वयं भगवान श्री राम जी अपने गोद में लेकर उसकी आत्मा का प्राणांत हो रहा है गिद्धराज जटायु ने ऐसा शुभ कर्म किया कि स्वयं भगवान राम जी के हाथों में उसकी प्राणांत उसकी आत्मा का अंत हुआ और उसकी आत्मा भगवान में मिल गई अजामिल महापाप कर्म करने वाला था अजामिल शुभ कर्म नहीं किए थे ब्राह्मण था लेकिन ब्राह्मण होकर भी विवाहित पुत्र संतान होते हुए भी उसकी वासनाओं की पूर्ति नहीं हुई थी अजामिल पापी था संत गांव में आए गांव में आकर के संतों ने सोचा कि रात्रि गुजार करनी है रात्रि व्यतीत करनी है तो हम इसी गांव में रुक जाते हैं गांवों में हंसी मजाक करने वाले भी लोग होते हैं तो उन्होंने संतों को कहा कि जाइए ये ब्राह्मण का घर है इनका नाम अजामिल है आप इनके यहां रुक जाइए तो संतों को इस बात से कोई मतलब नहीं था अजामिल के घर पर संत पहुंच गए संत हरि कीर्तन कर रहे थे अजामिल आया अजामिल ने कहा महाराज मेरे पास यहाँ रुकने की जगह इतनी नहीं है मैं अपने गृहस्थ का जीवन निर्वाह करता हूँ जगह कम है पाप कर्म के कारण उसके मन में दया नहीं थी संतों के प्रति लेकिन संतों ने कहा कोई बात नहीं अजामिल हम तो यहाँ पर तुम्हारे मकान के सामने जो थड़ी है इस पर बैठ करके ही हम रात्रि कीर्तन कर लेंगे हमको किसी चीज की इच्छा नहीं है भैया हम यही कीर्तन करेंगे अजामिल ने सोचा कि बड़े संत समर्थ हैं संत भगवान का स्वरूप होते हैं मैंने जीवन विषय वासनाओं में गंवा दिया लेकिन फिर भी मेरे से कोई सत्कार नहीं हुआ संत आ ही गए हैं तो इनको रात्रि विश्राम करना हरि कीर्तन करना है उसके मन में दया आ गई रात भर कीर्तन हुआ अजामिल तो विषय वासनाओं का मारा हुआ था अजामिल अपने कमरे को बंद करके सो गया संत बाहर कीर्तन करते रहे प्रातः काल हुआ संतों ने कहा अजामिल हम जा रहे हैं संतों को प्रणाम किया थोड़ा दिखावा करते हैं प्रणाम किया अजामिल को संतों ने कहा अजामिल हम जा रहे हैं लेकिन एक काम करना तुम्हारी धर्मपत्नी गर्भवती है पुत्र का ही जन्म होगा और इस पुत्र का नाम तुम नारायण रखना संत जाते जाते उस अजामिल को कह गए समय आने पर अजामिल के घर में पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई पुत्र रत्न की प्राप्ति होती ही अजामिल को वही बात संतों की याद आ गई कि संत जाते जाते इस प्रकार कह गए थे
तो संतों की वाणी सत्य होती है, मैं नारायण ही नाम रखूंगा, नारायण नाम रख दिया। एक दिन ऐसा आया कि यम के दूत लेने के लिए अजामिल को आ गए। जब यम के दूतों को देखा तो अजामिल घबरा गया, देख करके उनके रूप को घबराता हुआ अपने पुत्र का नाम लेने लगा, क्यों सबसे छोटा पुत्र नारायण था, संतों का प्रसाद था, संतों के कहने से ही नाम नारायण रखा था। उसने घबराते हुए नारायण बचाओ नारायण बचाओ इस प्रकार उसकी वाणी पर अंत मति सुगति, अंत में भगवान नारायण का नाम आया। तो यमराज के दूत आए हुए सामने अजामिल को ले जाने के लिए तैयार थे, लेकिन उसी समय जैसे नारायण की आवाज लगाई भगवान के पार्षद आए और उस नारायण की ऐसी नम्र भाव, उनके दूत आए और उस अजामिल को महापाप कर्म करने वाला भी वैकुंठ को चला गया। गणिका जो तोता को पढ़ाने वाली, तोता को रखने वाली थी, वह भी तोता की बात को सुनकर राम राम रटने वाला तोता जीवन बेकार चला गया गणिका का। लेकिन अंत में उस तोता के नाम को देखकर, उसकी रटना को देखकर राम नाम लेती रही, अंत में वह पवित्र हो गई। इस प्रकार कहते हैं की अजामले और गणिका ने ऐसी करी कमाई, नीच कर्म को करने वाला तर गया सदन कसाई, हो नीच कर्म को करने वाला तर गया सदन कसाई। पत्थर में प्रभु प्रगटे हैं, पत्थर से प्रभु प्रगटे हैं, प्रगटा के देख ले आ जाते हैं, राम कोई बुला के देख ले आ जाते हैं, राम कोई बुला के देख ले। राम नाम अति मीठा है कोई गा के देख ले आ जाते हैं, राम कोई बुला के देख ले आ जाते हैं, राम कोई बुला के देख ले। इस प्रकार मनुष्य का जीवन प्राप्त करके हम भगवान की आराधना करें, भगवान राम जी के नाम का जप करें, आए हुए सभी महानुभावों उस दिवंगत आत्मा की शांति के लिए भगवान के चरणों में यही प्रार्थना करेंगे कि आदरणीय स्वर्गीय श्री विष्णु कुमार गुप्ता जी की आत्मा को भगवान अपने चरणों में जगह दे और सभी परिवार को भगवान इस दुख को सहनशीलता दे, सहन करने की शक्ति दे। अब हमारे समक्ष महाराज रसम पगड़ी का कर्म होगा। पंडित जी रसम पगड़ी जो रिश्तेदार लाए हो वो तैयार करेंगे। इस प्रकार इस प्रेत कल्प की कथा को सुनकर के प्राणी पवित्र हो जाता है और दूसरा व्यक्ति भी मुक्त हो जाता है, पुत्र बहुत वांछित फल पाता है, नास्तिक प्राणी भी इस प्रेत देश से मुक्त होकर श्री राम जय जय राम श्री राम जय श्री राम लक्ष्मी नारायण भगवान की जय। बांकी बिहारी लाल की जय। ओम वेद भगवान की जय, गरुड़ भगवान की जय,
ओम वेदाहमेतं पुरुषं महात्मा कृत्वं तमसः परस्तात् तमेव विदित्वा दिवृत्तिमेति न महिमान सचंद्रेन पूर्वे साध्या शांति देवा ओम जय जगदीश हरे स्वामी जय दीनानाथ हरे भक्त जनों के संकट दास जनों के अवगुण कण में दूर करे ओम जय जगदीश हरे जो ध्यान पति घर आवे कष्ट मिटे तन का ओम जय जगदीश हरे मात पिता तुम मेरे शरण गहु में किसकी स्वामी शरण गहु में किसकी तुम बने और न दूजा प्रभु बने और न कोई आस करूं मैं जिसकी ओम जय जगदीश हरे कर्ण परमात्मा तुम अंतर्यामी स्वामी तुम अंतर्यामी पर ब्रह्म परमेश्वर तुम जग के स्वामी ओम जय जगदीश हरे तुम करुणा के सागर तुम पालन करता स्वामी तुम रक्षा करता मैं मूर्ख खल कामी मैं सेवक तुम स्वामी कृपा करो भरता ओम जय जगदीश हरे तुम हो एक अगोचर सबके प्राण पति स्वामी सबके प्राण पति किस विध मिलो दया में किस विध मिलो मेरे राम जी तुमको मैं कुमती ओम जय जगदीश हरे दीन बंद दुख हरता ठाकुर तुम मेरे से उठाओ अपनी ही शरण लगाओ बार बड़ा मैं तेरे ओम जय जगदीश हरे विषय विकार मिटाओ पाप हरो देवा स्वामी कष्ट हरो देवा श्रद्धा भक्ति बढ़ाओ श्रद्धा प्रेम बढ़ाओ संतन की सेवा ओम जय जगदीश हरे जय जगदीश हो शांतिरंतरिक्ष ओम शांति पृथ्वी शांतिराप शांतिरोषधय शांति वनस्पतय शांतिर्विश्वे देवा शांति ब्रह्म शांति सर्वगुण शांति शांतिरेव शांति सामा शांतिरेधि सुशांतिर भवतु ओम शांति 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 खड़े होकर वहाँ दूर द्वार पर खड़े हो जाओ जाने वाले नारा